हेलो दोस्तों, मैं न्यू ग्लाइकोडिन के सिरप के बारे में बात करना चाहता हूँ। यह एक खांसी की सिरप है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्पन, हाइड्रोकोलाइड एंड क्लोरफेनामाइन एंड मेलामेट पड़ा है। यह सिरप छोटे बच्चों को, बड़े लोगों को दिया जाता है। इसकी खास बात यह है कि ये नंबर 1 सूखी खांसी, नंबर 2 कफ खांसी, गले में खराश, छींक आना, एलर्जी में आना, सब में काम करती है। इसका जो डोज है, छोटे बच्चों को 2.5 से 3 ml दिन में 3 से 4 बार, और बड़े लोगों को 10 से 15 ml दिन में 3 से 4 बार दिया जाता है। इसकी जो प्राइस है 119 रुपये। ये मार्केट में किसी भी मेडिकल में उपलब्ध है। ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना। थैंक यू।